क्या आपके बच्चे भी मौसम बदलते ही बीमार हो जाते हैं? क्या आप सांस के मसाइल, नज़ला ज़ुकाम और मुख्तलिफ़ किस्म की एलर्जी से बचाव की सही एहतियाती तदाबीर जानना चाहते हैं? देखिए, मौसम सरमा ख़त्म हो रहा है और मौसम बहार का आगाज़ हो रहा है, तो इस बदलते हुए मौसम में ना सिर्फ नाक और चेस्ट एलर्जी बल्कि इसके साथ साथ वायरल इन्फेक्शंस के अमकानात भी पहले से बढ़ जाते हैं, जो बच्चों में बुखार, नज़ला ज़ुकाम, खांसी जैसी कैफियत पैदा करके उन्हें मुतासिर कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम इंतहाई अहम और मुवस्सत एहतियाती तदाबीर के बारे में जानेंगे, जिससे आपके बच्चे इन तमाम बीमारियों से काफ़ी हद तक महफूज रहेंगे। बच्चों को नाक और चेस्ट एलर्जी से बचाने के लिए सबसे अहम ये है कि हम बच्चे को मास्क लगाने की आदत डालें। खास तौर पर बच्चे घर से बाहर कहीं भी जा रहे हों, जैसा कि स्कूल या खेल कूद के लिए ग्राउंड में जा रहे हों, तो मास्क लाजमी लगाएं। दूसरा अहम पॉइंट इसमें यह है कि बच्चे का बिस्तर, तौलिया, कंबल और फ्लोर मैट साफ सुथरा रखने की कोशिश करें। इसके अलावा नाक और चेस्ट की मुख्तलिफ वायरल इन्फेक्शन से बचने के लिए हमें बच्चे को बार बार हाथ धोने की आदत डालना होगी, ख़ास तौर पर टॉयलेट यूज़ करने के बाद, खेल कूद के बाद, घर में आने के बाद, जब बच्चा बाहर से घर आ रहा हो या खाना खाने से पहले, या इसके अलावा जब भी बच्चे के हाथ गंदे हों, क्योंकि वायरल इन्फेक्शंस हाथों के ज़रिए भी फैल सकते हैं और बच्चों को बीमार कर सकते हैं। इसके अलावा घर का कोई दूसरा फर्द अगर किसी मौसमी चेस्ट इन्फेक्शन या गले की इन्फेक्शन में मुब्तला है, तो उसे वक्ती तौर पर थोड़ा सा फासला रखना होगा, ताकि घर के दूसरे अफराद, खास तौर पर छोटे बच्चे, मुतासर ना हों। बच्चे की इम्यूनिटी या कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाने के लिए उन्हें मतवाज़न ग़िज़ा देना होगी। ख़ास तौर पर उसकी ग़िज़ा में विटामिन सी से भरपूर अशिया शामिल करना होगी, जैसा कि किन्नू, मौसमी, गाजर और स्ट्रॉबेरी आजकल कसरत से मुयसर हैं हमारे पास, और इन फ्रूट्स को वैसे भी खाया जा सकता है, इनका जूस भी पिया जा सकता है। बच्चे की पेट की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, बेहतर करने के लिए हम बच्चे को दही का इस्तेमाल बाकायदगी से करवा सकते हैं। और जो बच्चे 1 साल से बड़े हैं, वो शहद भी मुख्तलिफ तरीक़ों से ले सकते हैं, वैसे भी खा सकते हैं, पानी या दूध में शामिल करके भी ले सकते हैं। लेकिन याद रहे कि शहद 1 साल से छोटे बच्चों में हरगिज़ नहीं देना। बच्चों को पानी ज़्यादा पीने की आदत डालें। मौसम सरमा में बच्चे पानी कम पीते हैं, लेकिन अभी चूँकि बहार का मौसम स्टार्ट होने वाला है, टेम्परेचर पहले से बढ़ चुका है, बच्चे फिज़िकली ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में जिस्म में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए, तो बच्चे को वक्फे से पानी पिलाने की आदत ज़रूर डालें। ऊपर बयान किए गए फ्रूट्स का आप फ्रेश जूस भी बनाकर दे सकते हैं, या किसी भी मौसमी फ्रूट का। लेकिन एक बात ज़हन में रहे कि बच्चे को सोडा ड्रिंक्स या डिब्बा बंद जूस हरगिज़ नहीं देने, चूँकि इसमें शुगर बहुत ज़्यादा होती है और ये जिस्म के लिए नुकसान का बायस भी बन सकते हैं। बच्चों को मौसम के मुताबिक ही कपड़े पहनाएं, जो ना ज़्यादा गर्म और ना ज़्यादा पतले हों, ताकि बच्चों का जिस्म दर्जा हरारत में अचानक तब्दीली की वजह से मुतासिर ना हो। अभी सुबह शाम चूँकि हल्की सर्दी हो जाती है, तो सुबह शाम के औकात में पतली जैकेट या एक जर्सी पहनी जा सकती है। बच्चों की जिस्मानी सरगर्मियाँ बढ़ाएं। इस मकसद के लिए आउटडोर गेम्स या धूप में 20 से 30 मिनट के लिए टाइम स्पेंड करना भी इंतहाई ज़रूरी है, ताकि विटामिन डी मिल सके और बच्चे का मुदाफ़ती निज़ाम और हड्डियाँ भी मजबूत हो सकें। बच्चों की नींद का सही माहौल बनाएं, ताकि उन्हें रोज़ाना 8 से 10 घंटे की अच्छी और गहरी नींद मुयस्सर हो सके। जिस बच्चे की नींद पूरी नहीं होती, उसका ना सिर्फ मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर होता है, बल्कि उसकी स्टडी और बाकी डेली एक्टिविटीज़ भी डिस्टर्ब हो जाती हैं। बच्चा बेजार और रेस्टलेस रहना शुरू हो जाता है। बच्चों की वैक्सीनेशन बर वक्त मुकम्मल करवाएं। अलामात आने की सूरत में बच्चे को सिरप पैनाडॉल या ब्रूफिन, एलर्जी का सिरप या खांसी का सिरप, जो कि आपने फ़र्स्ट एड किट घर में रखी है, उसे इस्तेमाल में ज़रूर लाएं। लेकिन एक बात ज़हन में रखें, अलामात शदीद होने की सूरत में या कंट्रोल ना होने की सूरत में डॉक्टर से ज़रूर रजू करें, ताकि बर वक्त अच्छा इलाज मुयस्सर हो सके।